पार्सल आया है कल हमारा, ये MS मोबाइल दिल्ली से। वो पार्सल हम निकल रहे हैं, देखते हैं अभी क्या क्या हो इसमें। अभी खोल रहा हूँ मैं पार्सल। इसमें क्या क्या है देखते हैं। रोज पैकिंग है, देखना पड़ेगा क्या है इसमें। ओके, पेपर आएगा। अच्छा, ये चार्जिंग केबल है 85 वैट। 85 वैट चार्जिंग केबल है। ये पण चार्जिंग केबल है, सी टाइप से ओजी वाली। ये चार्जर है, ये 25 वैट चार्जर है। USB C टाइप चार्जर है। अरे शंभूया, यायला मी एक तास झाले येऊन बसलो आणि तू थांब रे। केबल है 25 वॅट चार्जर है, 85 वॅट चार्जर है। Vivo 44 वॅट। ओके, पार्सल आहे बघा। पार्सल मागवलंय मी। गावाला बैठ ना, बसा पुसा MS मोबाईल। बैठ ना, पुसा करायचं नाही आमच्या गावात येऊ। ओके, बॉक्स मध्ये काय आहे? इसमें देखता हूँ क्या है। वॉच 75 USB C टाइप। आईफोन केबल है, कौन सी? अरे मोबाईल दे, सी टाइप आईफोन। मोबाईल दिला। आईफोन ची केबल है। आईफोन की केबल एवढी नाही पाहिजे। ठीक है, ये आईफोन केबल है। ये 40 वॅट चार्जर है। ओके ओके, 100 वॅट MI चार्जर है। ये देखिए 85 वॅट वाला। अभी सब पार्सल अच्छे से आ गए हैं, उसमें से देखता हूँ। ये देखो, ये पार्सल है। ऐसा लगता है उसमें 8000 का पार्सल दिखता है क्या? कोई नहीं। ये देखिए MS मोबाइल, उसमें से पार्सल आया अपना वाला। ठीक है, अच्छा है, थैंक यू गाइस। देखो आप भी ऑर्डर करो, अपना भी माल आ जाएगा। ओके, बस कर बस।